ناظرین آداب, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں فضل الرحمن شعبہ معاشیات آپ لوگوں کا خیر مقدم کرتا ہوں. آج کا ہمارا عنوان ہے گرین اکاؤنٹنگ اور نیشنل انکم اکاؤنٹنگ آئیڈینٹیٹی کے بارے میں. گرین اکاؤنٹنگ اس کو کہتے ہیں, یعنی انوائرمنٹل اکاؤنٹنگ کہتے ہیں. دیکھو ابھی جو ہم نے یوز کر رہا ہے گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ, یعنی سسٹم آف نیشنل انکم اکاؤنٹ, وہ ٹریڈیشنل اکاؤنٹ ہے. 1930s میں جو یوز کرنا شروع کیا اس کو, ٹریڈیشنل اکاؤنٹنگ سسٹم ہے وہ. اس میں خالی ہم قومی آمدنی یا نیشنل پروڈکٹ کا ویلیو کر رہا ہے, فائنل گڈس اینڈ سروسز پروڈیوسڈ ان اے کنٹری ان اے پرٹیکولر ٹائم پیریڈ, اس کا فزیکل ٹرمز میں, اور اس فزیکل ٹرمز کو پھر ہم منی ٹرمز میں کنورٹ کرتے ہیں. لیکن اس میں کہیں بھی پکچر میں نہیں آتے ہیں جیسے اکنامک ایکٹیویٹی, ہیومن بینگ کے اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے اس کا اثر انوائرمنٹ پہ ہے. انوائرمنٹ پہ اس کا اثر اس طرح ہے جیسے نیچرل ریسورسز ہم یوز کر رہا ہے تو وہاں کمی ہو رہا ہے نیچرل ریسورسز کا. تو وہ بھی ہم پہلے ہم یہ سوچ کے چل رہا تھا کہ نیچرل ریسورسز آر فری گفٹ آف گوڈ, گوڈ کا فری گفٹ ہے. ہاں ہو سکتا ہے یہ فری گفٹ ہے, لیکن ہم بھی مانتے ہیں, لیکن اس میں پرابلم یہاں ہے جیسے ہمارے بعد بھی لوگ آئیں گے یہاں, ان کے لیے بھی تو کچھ نہ کچھ بچنا چاہیے. اکنامک ایکٹیویٹی کے حساب سے اگر ہم دیکھیں گے تو دیکھو آپ کا اکنامک ایکٹیویٹی, ایک فیکٹری ہم کھول رہا ہے اور پروڈکشن پروسیس چل رہا ہے, وہاں ہو سکتا ہے آپ نیچرل ریسورسز بہت یوز کر رہا ہے. دیکھو فورسٹ آپ کلیئر کر رہا ہے, اریبل لینڈ آپ یوز کر رہا ہے, پیڈی فیلڈ کو آپ مٹی ڈال کے فل اپ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, اور واٹر باڈیز کو آپ کنڈامینیٹ کر رہا ہے, ایئر کو آپ پولیوٹ کر رہا ہے. اکنامک ایکٹیویٹی کے وجہ سے اتنا سارا ایفیکٹ انوائرمنٹ پہ ہے اور اس کا ایفیکٹ آپ کے گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ پہ بھی ہوگا, جی ڈی پہ بھی ہوگا. جیسے ابھی ایک اسٹڈی ہوا تھا امریکہ میں, تو اس میں وہ بتا رہا ہے 2030 جب آئیں گے تو امریکہ کے جی ڈی پی 2% کم ہو جائے گا. اس لیے کم ہو جائے گا کہ وہاں کے ایئر پولوشن کے وجہ سے اور واٹر باڈیز جو کنٹامینیٹ ہو گیا ہے اس کے وجہ سے جی ڈی پی 2% کم ہو جائے گا 2030 میں. تو دیکھو اکنامک ایکٹیویٹی کا امپیکٹ انوائرمنٹ پہ. تو گرین اکاؤنٹنگ سسٹم یہ ہے, وہ جب نیشنل انکم کیلکولیٹ کرتے ہیں, قومی آمدنی کی پیمائش جب کرتے ہیں, تو انوائرمنٹل کوسٹ بھی اس کے ساتھ انکارپوریٹ کر کے کرتے ہیں. کتنا آپ نے نیچرل ریسورسز یوز کیا ہے, کتنا آپ نے ایئر کو پولیوٹ کیا ہے, کتنا کوسٹ آف پولیوٹنگ دا ایئر, کوسٹ آف کنٹامینیٹنگ دا واٹر, اس طرح کی چیزیں سب اس میں کیلکولیٹ کر کے جو نیشنل اکاؤنٹنگ سسٹم ہم یوز کر رہا تھا جی ڈی پی نارمل ون, جی ڈی پی کیلکولیٹ کرنے کے لیے, اس کے ساتھ انکارپوریٹ کر کے جب نیشنل انکم کو کیلکولیٹ کریں گے تو وہ اکاؤنٹنگ سسٹم ہے گرین اکاؤنٹنگ سسٹم. پروفیسر پیٹر ووڈ یہ یوز کیا تھا 1980s میں, گرین اکاؤنٹنگ سسٹم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ سے جڑا ہوا ہے. یہ یعنی جب قومی آمدنی, ایک ملک کے قومی آمدنی ہم کیلکولیٹ کر رہا ہے تو یہ بھی ہم کو کیلکولیٹ کر کے اس کے ساتھ انکارپوریٹ کرنا پڑے گا کہ اکنامک ایکٹیویٹی کے امپیکٹ انوائرمنٹ پہ کتنا ہے. تو جی ڈی پی اب ای ڈی پی ہو گیا ہے, اکو ڈومیسٹک پروڈکٹ, کتنا امپیکٹ انوائرمنٹ پہ تھا, جو ڈومیسٹک پروڈکٹ گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ ہمارے پاس جو آ گیا ہے وہ پروڈیوس کرنے کے لیے انوائرمنٹ پہ کتنا امپیکٹ ہم نے چلایا ہے وہ بھی کیلکولیٹ کر کے نیشنل انکم آپ کے سامنے رکھیں گے تو وہ گرین اکاؤنٹنگ ہے. گرین اکاؤنٹنگ کنسیپٹ اس لیے امپورٹنٹ ہے, وہ جی ڈی پی پر ڈائریکٹ اثر ہے اس کا. جیسے ہم نے امریکن کیس جو بتایا 2% جی ڈی پی کم ہو جائیں گے, تو اس طرح جی ڈی پی پہ ڈائریکٹ ایفیکٹ ہے. ہم کو گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ یا قومی آمدنی کا جو کیلکولیشن ہم کو کرنا پڑے گا, کیونکہ ہم کو اپنا ریسورسز بچانا ہے, ہم کو اپنا انوائرمنٹ کو پریزرو کرنا ہے, کیونکہ یہ ہمارا ایکسسٹنس پر سوال ہے. ہم یہاں ایکسسٹ ہونا ہے تو ہمارا نیچرل ریسورسز کو, ہمارے انوائرمنٹ کو, ہمارے واٹر باڈیز کو, ہمارے فورسٹ ریسورس کو, سب ہم کو بچا کے
हमको कौमी आमदनी वगैरह जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी जो भी हो वो करना पड़ेगा, तो उसको भी इनकॉर्पोरेट करके हमको कौमी आमदनी देखना पड़ेगा। इस कंसेप्ट है ग्रीन अकाउंटिंग कंसेप्ट, यानी एनवायरमेंटल अकाउंटिंग कंसेप्ट कहते हैं। नेक्स्ट हमारा उन्वान है नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटीज। देखो नेशनल इनकम कैलकुलेशन के अकाउंटिंग आइडेंटिटीज जिसको हम कहते हैं, जैसे कौमी आमदनी हो या मजमूई मसनूवात हो, एग्रीगेट प्रोडक्ट, कौमी आमदनी, नेशनल इनकम या कौमी अखराजात, नेशनल एक्सपेंडिचर, जो भी हम कैलकुलेट करते हैं एक दूसरे से आइडेंटिकल होना चाहिए। यानी कौमी मसनूवात जो है, एग्रीगेट प्रोडक्ट, एक साल में एक पर्टिकुलर कंट्री पे जितने भी फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस किया है उसके मनी वैल्यू को हम कहते हैं एग्रीगेट प्रोडक्ट या नेशनल प्रोडक्ट कहते हैं। और नेशनल एक्सपेंडिचर हम कहते हैं इस तरह जो कंसम्पशन एक्सपेंडिचर, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को हम नेशनल एक्सपेंडिचर कहते हैं। नेशनल इनकम कंसम्पशन और जो भी सेविंग टैक्स देते हैं ये सब जोड़ के हम नेशनल इनकम कहते हैं। कंस्यूम करते हैं हम अपना इनकम के एक हिस्सा जो, और उसके बाद गवर्नमेंट अगर टैक्स इम्पोज कर रहा है तो टैक्स देना है अपना इनकम का एक हिस्सा, और उसके बाद जो भी बचता है वो बचत है यानी सेविंग है। तो ये पूरा जोड़ के हम कहते हैं नेशनल इनकम। तो कौमी मसनूवात जो है वो बराबर होना चाहिए कौमी आमदनी से, और वो बराबर होना चाहिए कौमी अखराजात से। नेशनल प्रोडक्ट शुड बी आइडेंटिकल टू नेशनल इनकम एंड दैट शुड बी आइडेंटिकल टू नेशनल एक्सपेंडिचर। नेशनल इनकम कैलकुलेशन अकाउंटिंग आइडेंटिटी कहते हैं। तो अकाउंटिंग आइडेंटिटी एक एक करके हमको डिस्कस करना है। तो पहला हम डिस्कस करेंगे दो सेक्टर में, उसके बाद तीन सेक्टर में, उसके बाद चार सेक्टर में। अब दो सेक्टर क्या है? दो सेक्टर वहाँ हाउसहोल्ड सेक्टर होगा और फर्म होगा, घरेलू और फर्म, ये दो सेक्टर होगा। और दो सेक्टर में नेशनल इनकम आइडेंटिटी कैलकुलेशन आइडेंटिटी डिस्कस करने के लिए कुछ अजम्पशंस हमको रखना पड़े। जैसे पहला अजम्पशन है लेज़ेफेयर इकोनॉमी, यानी गवर्नमेंट का कोई इंटरफेरेंस नहीं है, हुकूमती मुदाखलत बिल्कुल नहीं है, गवर्नमेंट का एक्टिविटी कुछ भी नहीं है, गवर्नमेंट पिक्चर में ही नहीं, सियासत या हुकूमत यहाँ पिक्चर में नहीं है, पहला अजम्पशन वो है। दूसरा अजम्पशन देयर इज नो फॉरेन सेक्टर, इकोनॉमी इज क्लोज्ड वन, इकोनॉमी क्लोज्ड है। इसका मतलब क्या है? आपका अपना बाउंड्री आपने खोल के रखा नहीं है, बंद करके रखा है, यानी बाहर से कोई प्रोडक्ट आपके मुल्क में नहीं आएंगे और आपके मुल्क का कोई प्रोडक्ट बाहर नहीं जाएंगे, यानी फॉरेन सेक्टर पिक्चर में नहीं है। तीसरा अजम्पशन ये है डिप्रिसिएशन कॉस्ट कुछ भी नहीं है, देयर इज नो डिप्रिसिएशन कॉस्ट। ये तीन अजम्पशन मान के चलना है, उसके बाद हमको डिस्कस करना है नेशनल इनकम आइडेंटिटी टू सेक्टर पे। फिर तीन सेक्टर में, तीन सेक्टर में हमको जोड़ना पड़ेगा गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट को हम जोड़ेंगे तब तीन सेक्टर हो जाएंगे, जैसे हाउसहोल्ड, देन फर्म, देन गवर्नमेंट भी आ जाएंगे। फिर फोर सेक्टर पे डिस्कस करना है, चार सेक्टर पे, चार सेक्टर में एक सेक्टर जो हाउसहोल्ड होगा, दूसरा फर्म, तीसरा गवर्नमेंट, देन फोर्थ वन फॉरेन कंट्री यानी फॉरेन सेक्टर। तो ये चार सेक्टर हो जाएंगे। इसको हम डिस्कस करेंगे आइडेंटिकल इक्वेशंस के हिसाब से, वो यूज़ करके हम एक्सप्लेन करेंगे नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी टू सेक्टर पे एक्सप्लेन करेंगे। इसमें देखो हाउसहोल्ड सेक्टर है और फर्म है, और हमारा एग्रीगेट आउटपुट इक्वल है कंसम्पशन एक्सपेंडिचर से और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। मजमूई मसनूवात बराबर है हमारा कंसम्पशन एक्सपेंडिचर और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर से। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं y इज इक्वल टू c प्लस i। y यहाँ डिनोट करते हैं एग्रीगेट आउटपुट, और c यहाँ डिनोट करते हैं कंसम्पशन एक्सपेंडिचर, और आई इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। और दूसरे एंड पे देखेंगे तो आमदनी के तौर से देखेंगे तो हमारा कौमी आमदनी का एक पार्ट कंसम्पशन पे जाएंगे,
जो बचा हुआ पार्ट जो है वो सेविंग पे जाएंगे, बचत में जाएंगे। तो हम इसको भी इस तरह लिख सकते हैं, y इज इक्वल टू c प्लस s। y डिनोट नेशनल इनकम यानी एग्रीगेट इनकम, और c डिनोट्स कंजम्पशन, और s डिनोट सेविंग्स, यानी इनकम का एक पार्ट कंजम्पशन में जाते हैं, जो बचा हुआ जो है वो सेविंग में जाएंगे। तो इसको हम इस तरह लिखेंगे, आइडेंटिटी इस तरह होगा C प्लस एस, C प्लस आई इक्वल टू C प्लस एस। अब यहाँ देखो Y इक्वल टू C प्लस आई, Y इक्वल टू C प्लस एस। एक तो मजमुई मसनुआत के तरफ से हो गया, दूसरा मजमुई आमदनी के तरफ से हो गया। अब इसमें C बराबर है दोनों एरिया पे, दोनों लेफ्ट साइड में भी आ रहा है क्वेश्चन के, राइट साइड में भी आ रहा है, तो हम निकाल सकते हैं इसको। जो बचेगा वो I इक्वल टू S है, यानी इन्वेस्टमेंट इक्वल टू सेविंग। ये है टू सेक्टर पे नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी, यानी एक्चुअल इन्वेस्टमेंट एक्चुअल सेविंग से आइडेंटिकल होगा, बराबर होगा। प्लान्ड इन्वेस्टमेंट और प्लान्ड सेविंग हो सकता है डिफरेंट, तो लेकिन एक्चुअल सेविंग और एक्चुअल इन्वेस्टमेंट बराबर होगा। इसको हम बेसिक नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी कहते हैं। अब आइए हम नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी थ्री सेक्टर पे डिस्कस करेंगे। थ्री सेक्टर कैसे होता है मैंने पहले ही बताया था, हाउसहोल्ड और फर्म के साथ गवर्नमेंट भी पिक्चर में आएंगे, गवर्नमेंट का मुदाखिलत होगा। जब गवर्नमेंट को इंक्लूड करेंगे तो वो थ्री सेक्टर बन गया। अब देखो गवर्नमेंट को जब इंक्लूड करते हैं तो यहाँ भी फॉरेन सेक्टर तो नहीं है, खाली थ्री सेक्टर है, हाउसहोल्ड सेक्टर, फर्म और हुकूमत यानी गवर्नमेंट। जब गवर्नमेंट को यहाँ इंक्लूड करेंगे तो गवर्नमेंट एक्टिविटी भी होगा। गवर्नमेंट एक्टिविटी क्या है? एक तो गवर्नमेंट एक्टिविटी स्पेंडिंग है, दूसरा गवर्नमेंट एक्टिविटी हम ये बता सकते हैं कि स्पेंडिंग के लिए रिसोर्स कैसे गवर्नमेंट को मिलेगा, रिसोर्स टैक्स से मिलता है। तो यहाँ गवर्नमेंट स्पेंडिंग यानी गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर भी आएंगे और उसके साथ गवर्नमेंट का टैक्सेशन भी आएगा, गवर्नमेंट एक्टिविटी यहाँ आएगा। तो हमारे इक्वेशन के साथ ये दोनों चीज़ को इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। तो यहाँ भी वही है, मजमूई मसनूआत यहाँ जब थ्री सेक्टर में आएंगे, गवर्नमेंट पिक्चर में आएंगे, तो मजमूई मसनूआत यानी वाई इक्वल टू नेशनल प्रोडक्ट इक्वल टू कंसम्पशन एक्सपेंडिचर प्लस इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर प्लस उसके साथ गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर भी आएंगे, क्योंकि गवर्नमेंट आ गया है पिक्चर में अब। तो जो टू सेक्टर के साथ जो हमने गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को भी जोड़ दिया, उसी तरह इनकम साइड में नेशनल इनकम क्या होगा? नेशनल इनकम भी इसी तरह हम लिख सकते हैं, वाई इज इक्वल टू इनकम का एक पार्ट कंसम्पशन में जाएंगे, तो कंसम्पशन हो गया यहाँ, प्लस एक पार्ट टैक्स देने के लिए जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट आ गया है, टैक्सेशन है वहाँ, गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। इनकम का एक पार्ट कंसम्पशन में गया, एक पार्ट टैक्स देने के लिए गया, जो बचा हुआ अपना बचत है यानी सेविंग है। तो कंसम्पशन प्लस सेविंग प्लस टी टैक्स, ये है हमारा कौमी आमदनी यानी मजमूई आमदनी यानी एग्रीगेट इनकम। अब इसको हम आइडेंटिकल कैसे बना देंगे कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, सी प्लस आई प्लस जी इक्वल टू सी प्लस एस प्लस टी। यहाँ भी सी लेफ्ट साइड में भी है, राइट साइड में भी है, तो निकाल सकते हैं। बचेगा वो ये है, आई प्लस जी इक्वल टू एस प्लस टी। इन्वेस्टमेंट प्लस गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर इज इक्वल टू सेविंग प्लस टैक्स। और इसको थोड़ा और अरेंज करेंगे तो
रीअरेंज करते हैं इक्वेशन को तो हमको इस तरह मिलेंगे जी माइनस टी, इस तरह हम लिख सकते हैं, इज इक्वल टू एस माइनस आई। थ्री सेक्टर पे कौमी आमदनी अकाउंटिंग आइडेंटिटी ये है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर माइनस टैक्स शुड बी आइडेंटिकल टू सेविंग माइनस इन्वेस्टमेंट, यानी एक्चुअल सेविंग माइनस एक्चुअल इन्वेस्टमेंट। अब देखो हम चार सेक्टर पे डिस्कस करेंगे। चार सेक्टर कैसे आएंगे, एक तो हाउस होल्ड, दूसरा फर्म, तीसरा गवर्नमेंट, अब फोर्थ वन यहाँ फॉरेन सेक्टर भी आ गया, यानी अशिया और खिदमात हम बाहर भेज देंगे और बाहर से हमारे मुल्क में भी आ जाएंगे, बाहर कंट्री से हमारे मुल्क में भी आ जाएंगे। तो जब फॉरेन सेक्टर आएंगे तो दो चीज़ हमको यहाँ फिर इंकॉर्पोरेट करना पड़ेगा, जो ऑलरेडी हमारा इक्वेशन है उसके साथ दो चीज़ और इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा, वो ये है एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट, बरामद और दरामद, ये दोनों हमको इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। तो हमारे इक्वेशन कैसे बनेंगे, अब यहाँ ऐसे बनेंगे, देखो मजमूई आउटपुट मसनूवात इस इक्वल टू कंसम्पशन एक्सपेंडिचर प्लस इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर प्लस गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर प्लस एक्सपोर्ट आ गया, यहाँ एक्सपोर्ट आएंगे। एग्रीगेट डिमांड के साइड पे ये है, और दूसरा साइड पे एग्रीगेट सप्लाई साइड पे यानी आमदनी के साइड पे हमारा इनकम क्या होगा, हमारा इनकम का कुछ पार्ट हम कंसम्पशन के लिए दे देंगे और कुछ पार्ट हम टैक्स में चले जाएंगे और कुछ पार्ट इम्पोर्ट के लिए हम यूज़ करेंगे, और जो भी बचता है उसके बाद जो भी बचता है वो बचत है हमारा, यानी सेविंग है। तो इसको भी हम इस तरह लिख सकते हैं कि C प्लस आई प्लस जी प्लस एक्स इज आइडेंटिकल टू C प्लस एस प्लस टी प्लस एम, एम यहाँ इम्पोर्ट है, एक्स यहाँ एक्सपोर्ट है, ठीक है। इसको रीअरेंज करेंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं C प्लस आई प्लस जी प्लस एक्स माइनस एम, इस एम को हम इक्वेशन के इस तरफ लेके आया, इज इक्वल टू सी प्लस एस प्लस टी। और यहाँ भी देखो सी दोनों साइड पे है, लेफ्ट साइड में भी है राइट साइड में भी है, तो सी को भी हम निकाल सकते हैं। तो इक्वेशन हम इस तरह लिख सकते हैं आई प्लस जी प्लस NX means net export, export minus import को हम NX कहते हैं, net export is equal to S plus T। इसको हम दूसरे अंदाज में लिखेंगे तो इस तरह लिख सकते हैं, वहाँ का लेफ्ट साइड इक्वेशन को हम खाली कंसिडर कर रहा है, जैसे मजमूई मसनूवात हमारा C plus I plus G plus NX, बस इतना हम कंसिडर कर रहा है। इसको अब हम रीअरेंज करेंगे, कैसे रीअरेंज करेंगे, इसको कुछ चीज़ें हम इस तरफ लेके आते हैं, y माइनस सी को इस तरफ लेके आया, g को भी इस तरफ लेके आएंगे, इस इक्वल टू जो बचा हुआ i प्लस एन एक्स, यानी इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर प्लस नेट एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट, y माइनस सी माइनस जी इज इक्वल टू I प्लस एन एक्स, इस तरह लिख सकते हैं हम। इनकम कंसम्पशन के बाद और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर के बाद जो इनकम बचा हुआ, इनकम को हम नेशनल सेविंग कह सकते हैं, नेशनल सेविंग, इनकम से इनकम जो है कंसम्पशन के बाद और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर के बाद जो इनकम बचा हुआ है वो बचत है, वो बचत को हम नेशनल सेविंग कह सकते हैं, यानी यस कह सकते हैं, S is equal to I plus NX, इस तरह हम लिख सकते हैं इस इक्वेशन को। और इसको हम रीअरेंज करेंगे तो S minus I is equal to NX, यानी S minus I is equal to export minus import, net export।
फोर सेक्टर इकोनॉमी पे नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी ये है, यानी एक्चुअल सेविंग माइनस एक्चुअल इन्वेस्टमेंट शुड बी आइडेंटिकल टू एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट्स, यानी नेट एक्सपोर्ट्स। चार सेक्टर इकोनॉमी पे नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी ये है। सेविंग और इन्वेस्टमेंट में जो भी फर्क होगा वो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट में जो फर्क है उसे आइडेंटिकल होना है। तो ये सब है नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी के कॉन्सेप्ट। अजीज तलबा, आज हमने डिस्कस किया ग्रीन अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट, और उसके बाद लास्ट हमने जो डिस्कस कर रहा था नेशनल इनकम अकाउंटिंग आइडेंटिटी के बारे में, जैसे टू सेक्टर, थ्री सेक्टर और फोर सेक्टर पे नेशनल इनकम कैलकुलेशन आइडेंटिटी कैसे होता है। अभी जो डिस्कस किया इन उनवान के बारे में, ज़्यादा जानकारी के लिए इन किताबों का मुताला कर सकते हैं। इस प्रोग्राम के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा पता है आज के प्रोग्राम में बस इतना ही है। इजाज़त दीजिए, आदाब।